स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आज का विषय है खांसी और जुकाम। आइए इसे विस्तार से समझते हैं। भारतीय चिकित्सक प्राचीन काल से खांसी जुकाम आदि में तुलसी का प्रयोग करते आए हैं। चरक संहिता चिकित्सा स्थान 58-78 के अनुसार खांसी में छोटी मक्खी के शहद के साथ तुलसी का रस विशेष लाभदायक होता है। चरक में भी यही कहा गया है कि दमा श्वास को ठीक करने वाली प्रमुख औषधियों में से तुलसी एक है। पहला, साधारण खांसी में तुलसी के पत्ते और अडूसा के पत्तों का रस बराबर मात्रा में मिलाकर सेवन करने से शीघ्र लाभ होता है। दूसरा, तुलसी के बीज, गिलोय, सौंठ, कटेरी की जड़ समान भाग पीसकर छान लें। इसमें से आधा माशा चूर्ण शहद के साथ खाने से खांसी में लाभ होता है। तीसरा, कुकर खांसी में तुलसी मंजरी और अदरक को बराबर लेकर पीसकर शहद में मिलाकर चाटें। चौथा, तुलसी की मंजरी, बच, पीपल आधा तोला और मिश्री 2 तोला लेकर 1 सेर पानी में औटाए। जब आधा रह जाए तो छानकर रख लें। इसको एक छटांक दिन में कई बार सेवन करने से कुकर खांसी में लाभ होता है। पांचवा, छोटे बच्चों की खांसी में तुलसी की पत्ती 4 रत्ती और ककड़ा सिंघी तथा अतीस 2 रत्ती शहद में मिलाकर मां के दूध के साथ देने से फायदा होता है। छठा, तुलसी का रस और मुलहठी का सत मिलाकर चाटने से खांसी दूर होती है। सातवां, तुलसी और कसौंदी की पत्ती का रस मिलाकर सेवन करने से खांसी में लाभ होता है। आठवां, 4-5 लौंग भूनकर तुलसी पत्र के साथ लेने से सब तरह की खांसी में लाभ पहुंचता है। नौवां, सूखी खांसी में अगर गला बैठ गया हो तो तुलसी पत्र, खसखस, पोस्त का दाना तथा मुलहठी पीसकर समान भाग लाल बूरा या खांड मिलाकर गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। 10वां, तुलसी पत्र आधा तोला, गेहूं का चोकर 1 तोला, मुलहठी आधा तोला पाव भर पानी में पकाए। आधा रह जाने पर छानकर थोड़ा देशी बूरा या खांड मिलाकर पीने से शीघ्र ही खांसी दूर होती है। 11वां, तुलसी पत्र, हल्दी और काली मिर्च का उपर्युक्त विधि से बनाया काढ़ा भी जुकाम और हरारत में लाभ करता है। अब जानते हैं आँख, नाक और कानों के रोग के बारे में। मनुष्य शरीर में ये तीनों इंद्रियां बहुत महत्वपूर्ण और साथ ही कोमल हुआ करती हैं। अतएव इनकी किसी व्याधि में एकाएक तीव्र औषधि का व्यवहार करना उचित नहीं। तुलसी ऐसी सौम्य और निरापद औषधि है जो अपने सूक्ष्म प्रभाव से इन अंगों को शीघ्र निरोग कर सकती है। इस संबंध में चरक संहिता का निम्न वचन विशेष महत्वपूर्ण है। गोरवे शिर से शूले पीन से अर्धभेद के, कृमि व्याधाव पस्मारे घ्राणनाशे प्रपोह के। अर्थात तुलसी का प्रयोग मस्तक में एकत्रित दोषों को दूर करके सिर का भारीपन, मस्तक शूल, पीनस, आधा सीसी, कृमि, मृगी, सूंघने की शक्ति नष्ट होने आदि को ठीक कर देता है। पहला, तुलसी के बीज 2 माशा, रसौत 2 माशा, आमा हल्दी 2 माशा, अफीम 4 रत्ती, इन सबको घीगवार के गूदे में मिलाकर पीस लें। इसका आँखों के चारों ओर लेप करने से दर्द और सुर्खी में लाभ होता है। दूसरा, केवल तुलसी का रस निकालकर आँखों में आंजने से भी नेत्रों की पीड़ा तथा अन्य रोग दूर होते हैं। यदि तुलसी के रस में थोड़ा असली शहद मिलाकर छानकर शीशी में रख लें तो वह आँखों में टपकाए जाने वाले उत्तम आई ड्रॉप औषधि का काम दे सकती है। तीसरा, आँखों में सूजन और खुजली की शिकायत होने पर तुलसी पत्रों का काढ़ा बनाकर उसमें थोड़ी सी फिटकरी पीसकर मिला दें। जब काढ़ा गुनगुना रहे तभी साफ रुई को उसमें भिगोकर बार बार पलकों को सेकें। 5-5 मिनट में 2 बार सेकने से सूजन कम होकर आंखें खुल जाती हैं। चौथा, अगर कान में दर्द हो या श्रवण शक्ति में कुछ गड़बड़ी जान पड़ती हो तो तुलसी का रस जरा सा गुनगुना करके 2-4 बूंद टपकाने से आराम होता है।
कान बहता हो या पीव पड़ जाने से दुर्गंध आती हो तो प्रतिदिन रस डालते रहने से लाभ होता है। 5वां, अगर नाक के भीतर दर्द होता हो, किसी तरह का जख्म अथवा फुंसी हो गई हो तो तुलसी के पत्तों को खूब बारीक पीसकर सूंघनी की तरह सूंघने से आराम होता है। 6, नाक में पीनस रोग होकर कीड़े पड़ जाने पर और दुर्गंध आने पर वन तुलसी के पत्तों का रस और कपूर मिलाकर नस्य लेना चाहिए। इस पुस्तक के अन्य अध्याय सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। फॉर मोर वीडियोस विजिट आवर चैनल। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।